अगर आप स्कूल स्टूडेंट हैं तो आपको पता है डस्ट स्टॉर्म आने पर क्या होता है, छींक पे छींक। पर क्यों? इसके पीछे की साइंस ये है। तो डस्ट स्टॉर्म के दौरान बहुत छोटे डस्ट पार्टिकल्स आपकी नाक में घुस जाते हैं जब आप सांस लेते हैं। आपकी नाक में एक स्पेशल लाइनिंग होती है जिसमें छोटे छोटे बाल होते हैं जिन्हें सिलिया कहते हैं, और एक चिपचिपा पदार्थ होता है जिसे म्यूकस कहते हैं। इनका काम क्या है? उन सभी बुरे पार्टिकल्स को अंदर जाने से पहले पकड़ लेना। लेकिन जब बहुत ज्यादा डस्ट होती है तो आपकी नाक ओवरवेल्म्ड हो जाती है। तभी आपका दिमाग कहता है अब छींकने का टाइम है। छींक आपके शरीर का इमरजेंसी बटन जैसी है। ये सुपर स्पीड से हवा बाहर निकालती है, उन डस्ट पार्टिकल्स को दूर धकेलती है। कूल है ना? छींकना आपके शरीर का सेफ रहने का तरीका है। तो अगली बार जब आप डस्ट स्टॉर्म में छींकें, याद रखें आपकी नाक बस आपका सुपर हीरो बन रही है। सेफ रहें, अपनी नाक ढकें और छींकते रहें।